अगर तुम्हें भी अंगूठी पहनने का शौक है तो 3 अंगूठी बताता हूँ जिसको लेने के बाद कोई तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकता है। सबसे पहले आती है ये वाली अंगूठी, जिसको बस अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है, फिर कॉल मैसेज या फिर म्यूजिक ही सुनना हो सब कर सकते हो, मतलब हर काम के लिए कान में सटाने की जरूरत ना है। और नंबर 2 पे आती है ये वाली अंगूठी, और इसको भी बस अपने फोन से कनेक्ट करना है, फिर तुम किधर भी खोने खांचने में बैठे बैठे अपने फोन को कंट्रोल कर सकते हो। गजब। और नंबर 1 पे आती है ये वाली अंगूठी, जो कि दिखने में तो बिल्कुल नॉर्मल रिंग की तरह है, लेकिन इसके बगल में दबाने पे इसके अंदर से चक्कू छुरी बाहर निकलती है, जिसको लड़ाई झगड़े के टाइम पे किसी के अंदर डाल दिस ना तो उससे अगली मुलाकात सीधा नरक के द्वार पे ही होगी। और हाँ, फॉलो करके जाइयो तोहरे गर्लफ्रेंड की कसम।